Hello students, hope everything is going well with you. So today we are doing block 3 and lesson plan 4, literary devices and modes. So literary devices are poetic devices. Poetic devices are a form of literary devices used in poetry. A poem is created out of poetic devices, composite of structural, grammatical, rhythmic, metrical, verbal and visual elements. They are essential tools that a poet uses to create rhythm, enhance a poem's meaning, or to intensify a mood or feeling. So, literary devices जो होते हैं, poetic devices होते हैं, poet अपनी poem में use करता है, poem को rhythmic बनाने के लिए, उसका meaning enhance करने के लिए, mood और feeling show करने के लिए. So, the mood of the poem, the abandoned farmhouse is sad and gloomy. Words like broken dishes, leaky barn, lonely place and empty house give us negative and depressed mood to the poem. So, जिस तरह के words use होते हैं poetry में, like अगर cheerful दिया जाए, sunny word use किया जाए वहाँ पे, water word use किया जाए, तो ये positive meaning देंगे poem को, लेकिन यहाँ पे broken dishes, टूटे हुए बर्तन, leaky barn, एक building है जो drip कर रही है, place एकदम lonely है, कोई नहीं है वहाँ. So they are giving negative meaning, negative mood to the poem. So the images of the things lying in disarray inside and outside the house, like the Bible and the toys, give us the feeling that the house was abandoned by its owner in a hurry. इन चीज़ों को देख के हमें ये पता चलता है कि जो ओनर था abandoned house का, बहुत ही जल्दी में था, तो बहुत जल्दी में घर छोड़ के ऐसे ही चला गया है जैसे भी था. So we are left wondering what the reason for their sudden exit from the house could be. और हम हैरान हैं इस बात पे कि अचानक वो इस तरीके से चले गए घर को ऐसे छोड़ के, क्या रीज़न हो सकता है. So words like say and says have been repeated many times in the poem. What kind of the mood does this create in the poem? तो आपने देखा कि say and says काफ़ी बार repeat हुआ है poem में, तो इससे किस तरह का mood create हुआ है. So the words say and says are repeated for various objects. One sees lying around in the house. We know that objects are known living and do not speak. Like Bible, shoes, broken dishes. They are known living objects. They do not speak. However, their presence in the certain places in the house speaks about the people who lived there and the event may have taken place. लेकिन जो ये चीज़ें हैं ये वहाँ के लोगों के बारे में बता रही है. Like big bed और big shoes को देख के लगता है कि the man was tall. सो टॉयज को देख के लगता है दे हैड अ चाइल्ड. सो ये चीज़ें उनके बारे में स्पीक कर रही हैं. दीज वर्ड्स इवन मेक अस मोर अवेयर दैट देर आर नो एक्चुअल करेक्टर्स इन द हाउस हु आर टेलिंग अस अबाउट देमसेल्व्स. कोई एक्चुअल करेक्टर तो है नहीं अभी हाउस में जो हमें उनके बारे में खुद बताएं. द हाउस इज एम्प्टी एक्सेप्ट फॉर द फ्यू ऑब्जेक्ट्स दैट आर लाइंग अराउंड. दिस एड्स टू द मूड ऑफ द ग्लूम एंड क्रीपीनेस दैट एनी अबेंडेंट लोनली हाउस वुड क्रिएट इन द माइंड ऑफ द रीडर. सो माइंड में सैडनेस आती है इस तरह के वर्ड्स को देख के, और कि किसी भी हम लोनली प्लेस को देखेंगे तो यही वाली फीलिंग आएगी माइंड में, सैडनेस, ग्लूमी. सो बाय रिपीटिंग द लाइन समथिंग वेंट रोंग, यू हैव सीन इन द पोयम दैट समथिंग वेंट रोंग, आई थिंक 2-3 times हैव बीन रिपीटेड दिस लाइन. सो द पोएट इज एम्फेसाइजिंग द फैक्ट दैट सम अनएक्सप्लेन डिजास्टर फोर्स्ड पीपल टू लिव इन. He says it once, we know something went wrong, but when he says it twice, we are sure that something negative in the nature has been the reason for people abandoning the house in a hurry. This makes the mood dark and sad. So, एक बार जब repeat हुआ हमें पता चला कि हाँ कुछ गड़बड़ हुई थी लोगों के साथ, abandoned करना पड़ा उन्हें house. जब second time repeat हुआ हमें लगा कि कुछ natural disaster हुआ है जिसकी वजह से लोगों को इतनी जल्दी में वहाँ से जाना पड़ा. तो इससे जो पोएम का मूड है वो सेड और नेगेटिव बनता है. वट आर द एग्जाम्पल्स ऑफ फिगरेटिव लैंग्वेज इन द पोएम एंड हाउ डज दैट अफेक्ट द मूड. सो अ सिमली हैज बीन यूज्ड इन द पोएम. सिमली यूज की गई है. द टॉयज आर स्ट्रून लाइक ब्रांचेज आफ्टर स्टॉर्म. सो दिस सिमली इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ इमेजरी. इट अफेक्ट्स द मूड ऑफ द पोएम बाय मेकिंग इट पजलिंग एंड कन्फ्यूजिंग. The accuracy of a storm spells damage and destruction. It is negative in nature. जो भी storm की हम जब भी बात करते हैं, तूफान की बात करते हैं, negative होता है, destruction करता है हमेशा nature में. So the line makes us wonder what kind of a storm hit the house that made the family leave in such a haste.
सो हम हैरान हैं इस बात को लेके कि सोचने पर मजबूर हैं कि किस टाइप का स्टॉर्म था ये जो फैमिली को अचानक से वहां से एकदम जाना पड़ा छोड़ के सब कुछ। सो व्हाट इज द टोन ऑफ द पोएम एंड हाउ डज इट अफेक्ट द मूड ऑफ द पोएम। तो जो अबेंडेंट फार्म हाउस हमने पोएम पढ़ी है इसका मूड क्या है। सो द टोन ऑफ अ पोएम कैन बी थॉट ऑफ एज वॉइस ऑफ द पोएट दैट द रीडर कैन हियर थ्रू द वर्ड्स। सो जो पोएम की टोन है वो वर्ड्स के थ्रू बताई गई है, वो उसके थॉट्स होते हैं पोएट के। द वर्ड्स यूज बाय द पोएट एंड द पेस यूजली इंडिकेट विद विच द मेन आइडिया मूव्स अलोंग मेक अप द टोन ऑफ द पोएम। चीयरफुल वर्ड्स एंड फास्ट पेस यूजली इंडिकेट अ हैप्पी पोएम एंड इन अबेंडेंट फार्म हाउस द वर्ड्स गिव द पोएम अ नेगेटिव फील। द पेस ऑफ द पोएम इज स्लो एंड द वॉइस ऑफ द पोएट इज अ टोन ऑफ सैडनेस, फीलिंग ऑफ लॉस कि कुछ नुकसान हुआ एंड इवन एम्पैथी फॉर द पीपल हु लिव्ड इन द हाउस। सो देयर फोर द टोन ऑफ द पोएम फर्दर एड्स टू द ट्रेजिडी ग्रीफ एंड सैडनेस दैट वी फील बिकॉज द पीपल सडनली हैव टू लीव द हाउस। सो आई होप यू कैन अंडरस्टैंड द पोएम वेरी वेल। सो ट्राई टू डू द एक्सरसाइज ऑफ ब्लॉक 3 प्रैक्टिस क्वेश्चन एट पेज नंबर 27, क्वेश्चन 9, क्वेश्चन 10, क्वेश्चन 11, क्वेश्चन 12 एंड क्वेश्चन 13। सो थैंक यू सो मच, हैव अ नाइस डे।